إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام الترمذي رحمه الله بسند صحيح إذا خطب إليكم أو إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه وإن لم تفعلوا تكن فتنة وفساد عريض في الأرض او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حاضرین جمعہ پردہ نشین خواتین ملت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ النساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 36 30 پر 6 جس میں کہ اللہ تعالی نے عقیدہ اور اخلاق سے متعلق حقوق اللہ حقوق العباد سے متعلق بہت جامع اور معنی باتیں فرمائی ہے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں سب سے پہلے ایمان و عقیدہ توحید اور عبادت جو کہ اللہ کا حق ہے اس کا تذکرہ فرمایا پھر اس کے فوراً بعد اللہ کے بندوں کے حقوق یعنی اخلاق و کردار کے تعلق سے بیان فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا اللہ کی عبادت کرنا اور اللہ کی عبادت میں ذرہ برابر بھی کسی کو شریک نہ ٹھہرانا یہ اللہ کا حق ہوا یہ توحید ہے یہ ایمان ہے یہ عقیدہ ہے اس کے فوراً بعد اللہ کے بندوں کے حقوق بیان کرتے ہوئے فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا کیونکہ اللہ رسول کے بعد سب سے بڑا حق جو عائد ہوتا ہے
वह है वालिदैन का, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें पैदा फरमाया, दुनिया में आने का जरिया अल्लाह ताला ने वालिदैन को बनाया। इसीलिए किताब व सुन्नत का आप मुताला फरमाएं, हर मुकाम पर अल्लाह ताला ने अपने हुकूक के फौरन बाद वालिदैन के हुकूक का तस्किरा फरमाया। अल्लाह ताला ने सूरह बनी इसराइल में फरमाया, वक़ादा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्या व बिल वालिदैन इहसाना, तुम्हारे रब ने यह फैसला सुना दिया है, रब का यह फैसला, इबादत करना है तो सिर्फ अल्लाह की करो, और बिल वालिदैन इहसाना, वालिदैन के साथ उसने सलूक करना। फिर अल्लाह के बंदों में से वबिदिल कुर्बा, रिश्तेदारों के हुकूक अदा किया करो, उनके साथ उसने सलूक किया करो। वल यतामा, यतीमों के साथ उसने सलूक किया करो। अब यहां देखें, रिश्तेदार जो आपके बहुत करीबी हैं उनके साथ उसने सलूक करो, रिश्तेदार यतीम भी है उसके दो दो हक बनते हैं, एक तो रिश्तेदार है और दूसरा यतीम है। लेकिन माशरे में होता क्या है, यतीम अगर छोटा बच्चा है, यतीम है, अब उसके माल को हड़पने की कोशिश होती है, उसके चचा ताया, उसके दीगर रिश्तेदार उस यतीम के माल को हड़पने की कोशिश करते हैं, होना तो यह चाहिए था कि आप उसके तय दो तरह के हुकूक अदा करते, एक वो आपके रिश्तेदार हैं और दूसरा यह है कि वो यतीम है। वल यतामा वल मसाकीन, और मिस्कीनों के साथ उसने सलूक करना, उनके हक अदा करना। वल जारी दिल कुर्बा, वो पड़ोसी जो तुम्हारे रिश्तेदार भी है पड़ोसी भी है उसका हक ज्यादा होता है। वल जारिल जुनुब, वो पड़ोसी जो रिश्तेदार नहीं है मगर पड़ोसी है उसके साथ उसने सलूक करना। वल साहिब बिल जम, और तुम्हारे सफर के साथी हैं, बाजों में पहलों में रहने वाले हैं, आपके क्लासमेट है, वो आपके साथ 6 घंटा 7 घंटा बैठते हैं, आपके सफर के साथी हैं, आपके साथ वो 2-4 घंटा साथ में रहते हैं, ये आपके साथी हैं। और इसी तरह से जो आपके जन्म साथी हैं, आपकी बीवी और बीवी के लिए शौहर, ये आपके जन्म साथी हैं, आपके जिंदगी भर के साथी हैं, जन्नत तक के साथी हैं, एक दूसरे के साथ उसने सलूक किया करो। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने क्या जाने बात बताई है, सारे के सारे हुकूकुल्लाह के साथ हुकूकुल इबाद को जिक्र फरमा दिया। वह अपनी सबील, और इसी तरह से मुसाफिर, बेचारा मुसाफिर है, घरवार से दूर है, उसके रिश्तेदार और करीब नहीं है। बसा औकात मुसाफिर अपने घर में बड़ा मालदार होगा, लेकिन उसको पराए मुल्क में सपोर्ट की जरूरत पड़ती है। हर आदमी इसको महसूस करता है, हम में से बहुत सारे लोग फॉरेन में जाकर कमाती हैं, बसा औकात उनको सपोर्ट की जरूरत पड़ती है। ऐसे वक्त में याद रखिए कि जो मुसाफिर है उसके साथ उसने सलूक किया करें। वमा मलकत अईमानुकुम, अब देखो ऊंचे पैमाने से लेकर अब निचले सतह पर, तुम्हारे नौकर और चाकर यानी तुम्हारे वो गुलाम, आज जो आपके पास ड्यूटी कर रहे हैं वो आपके नौकर चाकर, आपके गुलाम नहीं है, वो आपके गुलाम नहीं है, वो गुलाम से ऊंचा मुकाम रखते हैं। याद रखो, या गुलाम के साथ कहा जा रहा है। वमा मलकत यमीनुक, जो तुम्हारे दाहिने हाथ मालिक है यानी तुम्हारे तसर्रुफ में है, तुम आका हो, तुमने खरीदा है उसको, तुमने खरीद के लाया है, उसके साथ भी तुम हुस्ने सुलूक किया करो। वमा मलकत अईमानुकुम, उसके बाद अल्लाह ने फरमाया, इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फखूरा, अल्लाह ताला फखर करने वाले, गुरूर करने वाले, अकड़ कर चलने वाले को पसंद नहीं करता है। क्यों? ये हुकूकुल्लाह, हुकूकुल इबाद के लिए रुकावट यही चीज है, मैं बड़ा उन्हें क्या है, मैं क्यों उसकी बात सुनूं, उन्हें क्या है, वो मेरे रिश्तेदार, उन्हें मेरे साथ ये किया, उसने ये किया, इसने ये किया, मेरा ये मुकाम, इसका ये मुकाम, उसका क्या मुकाम मर्तबा है, मैं ये हूं वो हूं, मैं करने की वजह से इंसान अल्लाह के हुकूक से भी दूर होता है,
फिरौन ने क्या कहा था, अना रब्बुकुमुल आलम, मैं बड़ा हूं, हाँ मैं सबसे बड़ा रब हूं, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं। नमरूद ने खुदा ये दावा किया अना की वजह से। याद रखो ये लोग सब अल्लाह के हुकूक से दूर हुए और बर्बाद हुए। याद रखो इसी तरह से जिस इंसान के पास अना होता है, तकब्बुर और गुरूर है, ईगो है, वो अपने रिश्तेदारों के हुकूक को पामाल करता है, वो अपने नौकर चाकर के हुकूक को पामाल करता है, वो अपने बीवी बच्चों के हुकूक को पामाल करता है, वो अपने रिश्तेदारों के पड़ोसियों के हुकूक को पामाल करेगा, मुसाफिर के साथी के हुकूक को पामाल करेगा, अपने औलाद वाली दाइन के हुकूक को पामाल करेगा। वो सोचेगा कि मैं हूं, मैं क्यों ये काम करूं। याद रखे मेरे भाइयों, अल्लाह ने कहा तुम गुरूर और तकब्बुर को छोड़ो। हाजरीन, हदीस जो मैंने आपके सामने पढ़ी है, उस हदीस में भी अल्लाह ताला के रसूल ने अकीदा और अखलाक दोनों को एक साथ ज्वाइन किया, जमा किया और कहा कि देखो इदा अताकुम मन तरदौना दीनहु व खुल्का, और फिर रिवाया इदा खतबा इलैकुम मन तरदौना दीनहु व खुल्का, जब तुम्हारे पास ऐसे आदमी का रिश्ता आए जिसके दो चीजें मन तरदौना दीनहु व खुल्का, उसके दीनदारी और अखलाक दोनों से तुम राजी हो। सिर्फ दीनदारी नहीं है, दीनदारी का मेयार यह है जिसके अखलाक अच्छे हो। अखलाक अच्छे होने का मेयार यह है कोई ईमानदार हो। अकीदे के साथ साथ अकीदा और अखलाक दोनों साथ साथ चलना चाहिए, दोनों को कभी आप अलग नहीं कर सकते हो। याद रखिए मेरे भाइयों, मैं आज आपके सामने ही बताने जा रहा हूं अकीदा और अखलाक के बाहमी ताल्लुकात क्या है, अकीदा और अखलाक आदमी को कैसे ऊंचे मुकाम अता फरमाते हैं, अकीदा और अखलाक की वजह से हम कहां से कहां पहुंच सकते हैं। वो जमाने में मुअज्जज थे मुसलमान होकर, हम खार हुए हैं तारीख के कुरा होकर। याद रखिए मेरे भाइयों, वो अखलाक थे, वो अखलाक थे, वो अखलाक थे जिसकी वजह से हमारे कुरूने उला के सलफ सालिहीन सहाबा किराम आगे बढ़े थे। न तहरीर से मुमकिन, न तकरीर से मुमकिन, न तहरीर से मुमकिन, न तकरीर से मुमकिन वो काम जो इंसान का किरदार करे हैं। अल्लाह अकबर, वो किरदार वो अखलाक ही थे जिनकी वजह से हम औज सुरैया पर पहुंचे थे। लेकिन हम कहां हैं, हम कहां हैं, ये तुम्हारे आबा अजदाद थे मगर तुम क्या हो, हाथ पर हाथ धरे मुंतसिर फरदा हो। याद रखे मेरे भाइयों, ये अखलाक और अकीदा। आइए, आज उम्मत का एक बहुत बड़ा अलमिया है, क्या है, जिनके पास अकीदा है उनके पास अखलाक नहीं है, और जिनके पास बड़े अच्छे अखलाक हैं उनके पास अकीदा नहीं है। याद रखिए, अगर ये दोनों मिल जाएं और दोनों एक दूसरे से सीखें, जिनके पास अकीदा है वो अखलाक वालों से अखलाक सीखें, जिनके पास अखलाक है और उनको चाहिए कि अकीदा वाले उनसे अखलाक सीखें और दोनों एक हो जाए, बड़ा फायदा होगा। याद रखिए मेरे भाइयों, आइए मैं आपको बताता चलूं कि दीन इस्लाम ने अकीदा और अखलाक को कभी अलग नहीं किया है, रोजे अव्वल से दोनों को साथ लेकर चला है दीन इस्लाम। हाजरीन, आइए मैं आपको शुरू से चंद अंबिया की मिसालें दिए देता हूं। हर नबी की दावत का आगाज होता है तौहीद से, और तौहीद के साथ अकीदे के साथ साथ अखलाक भी। अल्लाह ताला ने सूरह नहल आयत नंबर 36 में फरमाया وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, हमने हर उम्मत में एक रसूल को भेजा है, रसूल ने आकर पहला ये पैगाम दिया अने अबदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करना, वश्तनिबुत तागूत और तागूत से बच जाना। इबादत और अखलाक और अकीदे के साथ साथ अखलाक की तालीम है। आप सूरतुश्शोरा उठाएं, सूरतुश्शोरा उठाएं, सूरतुश्शोरा में अल्लाह तबरक ताला ने अंबिया की दावत और तबलीग को नकल किया है, बयान फरमाया है, जहां पर इन लोगों ने अकीदे के इस्लाह की है, शिर्क से रोका है, कुफर और बिदात और खुराफात पर कदगल लगाई है, साथ साथ बुरे अखलाक से भी इन लोगों ने चौकन्ना किया है। आइए मैं आपके एक दो मिसालें दिए देता हूं। चुनांचे सूरतुश्शोरा में अल्लाह ताला ने दुनिया के पहले रसूल नू अलैहिस्सलाम का तस्किरा फरमाया है कि नू अलैहिस्सलाम की कौम में जहां पर शिर्क था, अकीदे की खराबी थी, अखलाक की खराबी भी थी। वो क्या है, जात पात ऊंच नीच छूत छात। हां, चुनांचे नू अलैहिस्सलाम जब
वहां के जिनको ये लोग निचली जात वाले समझते थे, ईमान लाए, नूह अलैहिस्सलाम उनके साथ उठते बैठते, तो कौम के बड़े लोगों ने ये कहा कि ऐ नूह अनुमिनु लक वत्तबअक अल-अर्दलून, हम तुम पर ईमान लेकर आए, ये कौम के जो एकदम जात पात के एतबार से कमतर है तुम्हारे पर ईमान लेकर आए, हम भी ईमान लाके उनके बराबर हो जाए, इनको तुम भगा दो, इनको दूर कर दो, हम ईमान लेकर आएंगे। मूसा नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, ये होने वाला नहीं है, तुम जिस तरह से अकीदे की इस्लाह तुम करोगे, ईमान की इस्लाह चाहिए, तुम शिर्क छोड़ोगे, जात पात को भी छोड़ो। और नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया वमा अना बितारिदिल मोमिनीन, तुम्हारे कहने की वजह से मैं मोमिनों को यहां से धुतकारूंगा नहीं, भगाऊंगा नहीं, ये जात पात के बुरे अखलाक को तुम छोड़ो। अल्लाह अकबर। साथ ही साथ आगे बढ़े, शुआब अलैहिस्सलाम की कौम में जहां पर शिर्क पाया जाता था, अकीदे की खराबी थी, अकीदे की इस्लाह के साथ साथ शुआब अलैहिस्सलाम ने अखलाकी खराबी, हुकूकुल इबाद के खराबी की भी इशारा किया, वह है नाप तोल में कमी बेशी। नाप तोल में कमी बेशी उनके अंदर पाई जाती थी। चुनांचे शुआब अलैहिस्सलाम से फरमाया कि देखो अल्लाह की इबादत करो, शिर्क मत किया करो। साथ ही साथ ये भी फरमाया कि देखो वला तबखसु नास अशियाहुम, लोगों को माल घटा घटा के मत दिया करो, नाप तोल में कमी बेशी ना किया करो। अल्लाह के हक के साथ साथ अल्लाह के बंदों के हुकूक, अकीदे के साथ साथ अखलाक की भी तालीम दी गई है। साथ ही साथ याद रखें, आगे चलें, हूद अलैहिस्सलाम ने भी, हूद अलैहिस्सलाम के कौम में जहां पर शिर्क था, शिर्क के साथ साथ उनके अंदर जुल्म ज्यादती पाई जाती थी, बंदों पर जुल्म किया करते थे, बहुत सख्त गिरफ्त किया करते थे, अल्लाह ने उनको ताकत दी थी, ताकत का कुव्वत का गलत इस्तेमाल किया करते थे। चुनांचे उन्होंने फरमाया इदा बतश्तुम बतश्तुम जब्बारीन, तुम जब गिरफ्त करते हो जालिमाना तरीके से करते हो, ऐसा मत किया करो, तुम इसकी भी इसलाह कर लिया करो। लूत अलैहिस्सलाम की कौम को ले लीजिए, जहां पर शिर्क पाया जाता था, अकीदे की इस्लाह लूत अलैहिस्सलाम ने की है, साथ साथ उनके अंदर एक घिनौनी आदत थी, एक गैर फितरी और गैर शरी आदत थी, वो है हम जिंस परस्ती, जिसको आज की दुनिया होमोसेक्सुअल के नाम से जानती है, और आज इसको कानूनी शक्ल देने की कोशिशें हो रही है, और आज ये मर्ज बड़ी तेजी के साथ आज नौजवान नस्लों में सिरायत करती जा रही है। अल्लाह हिफाजत फरमाए, बहुत घिनौना जुर्म है, ये घिनौना जुर्म है, गैर फितरी अमल है। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की कौम को इसीलिए उस तरह की सजा दी कि उनको ऊपर ले जाके उल्टा दिया, क्योंकि इनका काम ही उल्टा है, गैर फितरी अमल है। लूत अलैहिस्सलाम ने उनको जहां शिर्क से रोका, अकीदे की इस्लाह की, साथ साथ उन्होंने ये भी फरमाया कि तुम लोग ये काम करते हो, अतअतूनद्दुकुरान मिनल आलमीन, तुम अपनी जिन्स से ही जरूरत पूरी करते हो। याद रखो ये बहुत घिनौनी हरकत है, तुम्हारे से पहले किसी ने नहीं किया है। हाजरीन, इसी तरह से सालेह अलैहिस्सलाम की कौम में देखिए, फजूल खर्ची पाई जाती थी शिर्क के साथ साथ, चुनांचे सालेह अलैहिस्सलाम ने जहां उनको अकीदे की तालीम दी, चुनांचे इस अखलाक की भी तालीम देते हुए फरमाया अतबनूना फी कुल्ली रीइन रीइन आयतन ताबथून, क्या तुम हर ऊंची जगह पर बिला मकसद बिला जरूरत बड़ी बड़ी इमारतें बनाते हो और ऐसे ही छोड़ देते हो, क्यों फजूल खर्ची करते हो। हाजिर निगरानी, खुलासा कलाम ये हुआ, हर नबी ने अकीदे के साथ साथ अखलाक की तालीम दी है। आइए आखिरी नबी जिनके जरिए से शरीयत को मुकम्मल किया गया, इस्लाम को मुकम्मल किया गया, उस आखिरी नबी के ताल्लुक से देखें जिनके हम उम्मती हैं, आपका क्या तरीका रहा। आप देखें शरीयत इस्लामिया के 80% से ज्यादा अहकाम कब नासिल हुई है? मदीने में। मदीने में रोजे का हुक्म कब आया? मदीने में। हज का हुक्म कब आया? मदीने में। जकात का हुक्म कहां आया? मदीने में। इसी तरह से पड़ोसी के साथ, इसी तरह आप देखेंगे कि जिहाद का हुक्म कब आया? मदीने में। इसी तरह से नजर ईमान का हुक्म और मुख्तलिफ कहा के सजाओं का हुदूद का हुक्म कहां आया? मदीने में। निकाह बिया शादी बिया तलाक खुला इनके मसाइल कहां आए? मदीने में। जितने मसाइल देखोगे सब मदीने में, मदीने में, मदीने में। तो मक्के में क्या करते थे? मक्के में क्या नाजिल हुआ? मक्के के अहकाम क्या थे?
غلط کہتے ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ مکے میں صرف عقیدے کی تعلیم دیتے تھے، نہیں، عقیدے کے ساتھ ساتھ اخلاق کی تعلیم دیتے تھے، عقیدے کے ساتھ ساتھ اخلاق کی تعلیم دیتے تھے۔ چنانچہ آئیے میں آپ کو ایک دو مثالیں بتا دیتا ہوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عقیدے کے ساتھ ساتھ اخلاق کی بھی تعلیم دیا کرتے تھے۔ حاضرین، آپ دیکھیں گے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اخلاق ہیں، آپ پر پہلی وحی نازل ہوئی، پہلی وحی نازل ہوئی، آپ گھبراتے ہوئے گھر آئے، چہیتی بیوی خدیجہ سے کہا انی خشیت علی نفسی، مجھے اپنی جان نکل جانے کا ڈر ہو رہا ہے۔ خدیجہ نے کہا کہ نہیں، اللہ آپ کو ضائع اور برباد نہیں کرے گا۔ کیوں؟ اب دیکھو خدیجہ نے آپ کے اندر جو اوصاف گنائے ہیں، اللہ اکبر، ابھی تو عبادت کا حکم نہیں آیا، ابھی تو توحید کی تعلیم نہیں ملی ہے، وہ تو فطری طور پر نبی کے اندر تھی، ابھی تو ایمان کا حکم نہیں ملا ہے، نبی کے اندر کیا اوصاف کیا گنائے؟ خدیجہ نے فرمایا انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی فرماتے ہو، وتصدق الحدیث، سچی بات کہتے ہو، وتحمل الکل، دوسروں کے بوجھ اٹھاتے ہو، وتقسب المعدوم، آپ کما کر ناداروں کو دیا کرتے ہو، تقری الضائب، مہمان نوازی کیا کرتے ہو، تعین علی نوائب الحق، حق کا ساتھ دیتے ہو۔ اللہ اکبر، یہ کیا ہے؟ یہ اخلاق نہیں تو کیا ہے؟ اب بتائیے، اس میں عقیدہ کچھ ہے؟ اخلاق ہے۔ نبی کے نبی بننے سے پہلے وہ اوصاف تھے، نبی بننے کے بعد وہ درجہ عدم پائے جاتے تھے، اور یہی اخلاق ابو بکر کے پاس بھی تھے، صحابہ کرام کے پاس بھی پائے جاتے تھے۔ اللہ اکبر، آئیے نبی کے زندگی کی ابتدائی دور کی بات ہے۔ شاہرون ہرقل، جب آپ کے پاس یہ بات پتا چلی کہ ایک اس نبی آئے ہیں، تو آپ نے، شاہرون ہرقل نے صحابہ کرام کو بلایا، ابو سفیان کو بلایا، بلانے کے بعد صحابہ اکرام نبی کے تعلق سے گواہی لینی چاہی، اور یاد رکھے اس وقت ابو سفیان اسلام قبول نہیں کیے تھے، اسلام قبول نہیں کیے تھے۔ تو ابو سفیان سے شاعر و ہرقل نے پوچھا، تمہارے پاس جو نبی آئے، بہت سارے سوالات، میں اصل بات بتانا چاہتا ہوں، تمہارے پاس جو نبی آئے وہ کس بات کی تعلیم دیتے ہیں؟ الفضل ما شہیدت بھی الادا، فضیلت تو یہ ہے جس کی گواہی دشمن بھی دینے مجبور ہو، ہاں دشمن بھی گاہے بگاہے دینے مجبور ہو، یہ فضیلت کی بات ہے۔ ابھی ابو سفیان اسلام قبول نہیں کیے، نبی کے تعلق سے کیا گواہی دے رہے ہیں؟ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اب سن لیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، ابو سفیان نے شاہ روم کے سامنے فرمایا، وہ کہتے ہیں اعبد اللہ، وہ نبی کہتے ہیں اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، وترکو، اور تمہارے ماں باپ آبا و اجداد جو کہتے تھے وترکو، اس کو چھوڑ دو، آبا و اجداد کا طریقہ چھوڑ کے اللہ کی عبادت کیا کرو، اس کی تعلیم وہ دیتے ہیں۔ یہ عقیدہ ہوا۔ اب آگے کیا کہا؟ اسی طرح سے وہ کہتے ہیں ویامرون بالصلاۃ، ہمیں نماز کا حکم دیتے ہیں، وہ صدقی، سچائی کا، اور صدقتی، صدقہ تو خیرات کا حکم دیتے ہیں، والعفاف، عزت و عفت کی حفاظت، زناکاری سے روکتے ہیں، اور اسی طرح سے کہا کہ وہ صلاتی، صلہ رحمی کا حکم دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ نبی کے مکی دور کی بات ہے۔ تو نبی نے عقیدے کے ساتھ ساتھ مکے میں اخلاق کی تعلیم دی کی نہیں دی؟ بتاؤ کس کی گواہی ہے؟ ابتدائی دور کی بات ہے، ابو سفیان کی یہ گواہی ہے کہ نبی تمہیں کیا تعلیم دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، نبی شروع میں یہ تعلیم دیا کرتے تھے۔ اسی طرح سے ابتدائی دور کی بات، سب سے پہلی ہجرت کہاں ہوئی؟ ایتوپیا، حبشہ کی طرف، نا، حبشہ کی طرف، اور حبشہ کے جو انصاف پسند غیر مسلم بادشاہ، کچھ لوگ کہتے ہیں غیر مسلم ملک میں رہ نہیں سکتے ہیں، پہلی بات یہ ہمارے دماغ میں ہونی چاہیے، ہمارا یہ انڈیا غیر مسلم ملک نہیں ہے، یہ سب کا ملک ہے، سب کا ملک ہے، یاد رکھو۔ یہ تم کیوں اپنے آپ کو یہ بٹھا لے رہے ہو، ہم یہاں کے کرایہ دار نہیں، حصے دار ہے، یاد رکھو، یہ غیر مسلم ملک نہیں ہے، یہ سب کا ملک ہے، سب کا وطن ہے، یاد رکھو، یاد رکھیں میرے بھائیوں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں غیر مسلم ملک یہاں رہنا نہیں ہے، نبی نے سب سے پہلے ہجرت کرنے کی تعلیم کہاں دی ہے؟ ہجرت کرنے کا حکم کہاں دیا تھا؟ حبشہ، حبشہ میں مسلمانوں کی حکومت تھی، غیر مسلم، لیکن انصاف پسند تھے۔ تو بہرحال یہ الگ مسئلہ ہے۔ انصاف پسند بادشاہ نے جعفر طیار کو بلایا، جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، بلانے کے بعد جب کفار نے ان کا کان مارا، انصاف پسند انسان وہ ہوتے ہیں کان بھر کے نہیں بلکہ کان سننے کے بعد اس کی تحقیق کرتے ہیں، تحقیق کرنے کے بعد فیصلہ
فیصلہ کرتے ہیں یا انصاف پسند بادشاہ ہوتے ہیں. ہاں انہوں ان کے تعلق سے مسلمانوں کے تعلق سے کفار نے کان مارا, بہت سارے عالم سارے باتیں کہیں, لیکن انہوں نے سنتے ہی فیصلہ نہیں کیا. بلایا, بلانے کے بعد جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تمہارے تعلق سے ہمیں یہ باتیں پہنچی ہے, بتاؤ کہ تمہاری تعلیمات کیا ہیں, تمہارے نبی کیا تعلیمات دیتے ہیں. جعفر تیار نے, جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا بات کہی ہے, دیکھو جعفر عقیدے کی تعلیم دی, اللہ کی عبادت کی بات کیے ہیں, اور عیسائیوں کے جو عقیدہ غلط اس کی تردید کیے ہیں. مریم علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے صحیح عقیدے کی تعلیم دیتے ہوئے سورہ مریم کی تلاوت کیے, ساتھ ہی ساتھ انہوں نے بھی کہا ہم کیا تھے, ہم گئے گزرے تھے, قیصر و کسرا ہم پر حکمرانی کرنا نہیں چاہتے تھے, ہماری کوئی حیثیت اور اوقات نہیں ہے, اور ہم اخلاق و کردار میں تیرے گئے گزرے تھے. یہ نبی آ کر ہمیں مکارم اخلاق کی تعلیم دی, اللہ اکبر. اور وہ نبی خود فرماتے ہیں بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, اللہ اکبر. میری بعثت جو ہوئی ہے, میری بعثت کے اولین مقاصد میں سے یہ ہے اچھے اخلاق کو میں مکمل کر کے جاؤں, اللہ اکبر. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کے سیرت و کردار کی گواہی دیتے ہوئے فرمایا انک لعلی خلق عظیم, اے نبی آپ اخلاق کے اونچے معیار پر فائز ہیں. اور ایک پتے کی بات یاد رکھیں, دعاۃ مبلغین پتے کی بات یاد رکھیں, اہل حدیث و سلفیوں تم بھی توحید کی دعوت دینے والوں تم بھی یاد رکھ لو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب علی الاعلان دعوت کا حکم دیا گیا فستا بما تومر, 3 سال تک چھپ چھپ کر دعوت و تبلیغ کا کام کیا ہے نا, اس کے بعد جب علل اعلان کہا گیا کہ اب آپ کھل کر دعوت و تبلیغ کا کام کرو, آپ صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر سب سے پہلے نبی نے کیا پیش کیا, عقیدہ سے پہلے, توحید سے پہلے اپنے اخلاق کو پیش کیا. اب جانتے, سب جانتے ہیں, سیرت میں یہ واقعہ بہت مشہور ہے, نبی صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر اس زمانے کے میڈیا کا استعمال کیا, میڈیا کے غلط چیزوں کو چھوڑ دیا, اور نبی نے سب کو جمع کرنے کے بعد فرمایا لوگوں میں تمہارے درمیان اپنی زندگی کے 40 سال بتایا ہوں, تم نے میرے 40 سال کے 40 پنوں میں کوئی داغ دیکھا, کوئی دھبا دیکھا, اخلاق و کردار میں کوئی غلطی دیکھی, کوئی جھوٹ دیکھا, دھوکا دیکھا, دگا دیکھا, کچھ دیکھا ہے تم نے. نبی نے دعوت سے پہلے, توحید سے پہلے, اخلاق عقیدہ سے پہلے اپنے اخلاق کو پیش کیا, اللہ اکبر, اخلاق کو پیش کیا ہے. سب نے کہا کہ نہیں, ما جربنا علیک الکذب قط, ہم نے کبھی آپ کو جھوٹ کہتے ہوئے نہیں سنا, اللہ اکبر. تب نبی نے جا کر پیش کیا دعوت کو, کہا کہ دیکھو تم اللہ کی عبادت کرو, آخرت کی تیاری کرو, کیوں؟ اب سن لے, اسلام ظاہر اور باطن دونوں کی حفاظت کرتا ہے, دونوں کو سنوارتا ہے. آج کے دنیا والے دیکھو ظاہری اعتبار سے بڑے ٹپ ٹاپ ہے انسان, ظاہری اعتبار سے لکھا پڑا تو ہے, ظاہری لباس اس کا اچھا ہے, ظاہری عہدہ منصب اچھا ہے, بڑی باتیں کرتا ہے, لیکن اندرونی طور پر جانور سے بدترین ہے, جانور جیسے حرکت کرتا ہے, جانور سے بھی گیا گزرا اس کے اخلاق میں ہے. اسلام کہتا ہے ظاہر اور باطن دونوں کی تعلیم اور تربیت ہو, دونوں کی دنیا کو چینج کرنا ہے. اور یہ اخلاق و کردار یاد رکھ کے, عقیدہ انسان کے اندرونی صفت ہے, اخلاق اس کے ظاہری صفت ہے. عقیدہ یاد رکھ, یہ عقیدہ انسان کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے, اس کی چابی ہے, تو یہ اخلاق جنت کے اونچے مراتب کو پانے کے لیے ذریعہ ہے. اے عقیدہ اللہ کے حقوق ہیں, تو اخلاق اللہ کے بندوں کے حقوق ہیں, اور ساری تعلیمات اسلامی کا خلاصہ یہی ہے, اللہ کی عبادت کرو یہ عقیدہ ہے, اور اللہ کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک کیا کرو, اللہ کی بندگی اور اللہ کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک کیا کرو. حاضرین, جس کا عقیدہ اچھا ہے مگر اس کے اخلاق اچھے نہیں ہیں, اس کا عقیدہ پھیلتا نہیں ہے, اس کے عقیدے کو انسان قبول نہیں کرتا ہے, اسی لیے نبی نے پہلے اپنے اخلاق کو پیش کیا ہے. یاد رکھو آپ کا عقیدہ کیا ہے, ہوتا اندرونی طور پر ہے, ہمیں کب پتا چلے گا؟ آج بتاؤ مسلمان جو بدنام ہے ان کے عقیدے کی وجہ سے کہ اخلاق کی وجہ سے؟ انصاف کے ساتھ بولو, آج اخلاق کی وجہ سے. ہم خود کہتے ہیں بھائی کاروبار کرو تو غیر مسلم سے کرو, راشن پانی لو تو غیر مسلم سے لو, وہ دھوکہ نہیں دیتا ہے, اچھی چیز دیتا ہے, قیمت صحیح دیتا ہے, بولتے کہ نہیں بولتے ہیں؟ ہاں یاد رکھو, یہ اور بات ہے کہ ہمدردی ہونی چاہیے مسلمان سے, لیکن یہ کیوں یہ بنا, یہ ماحول کیوں بنا ہے بتاؤ؟ کون کون
जिम्मे दार है, हम जिम्मे दार है। तुम्हारे अखलाक को देखकर तुम्हारे करीब आएंगे, तुम्हारे किरदार को देखकर तुमसे करीब आएंगे, तब उनको पता चलेगा कि भाई क्या इसकी हालतें हैं। हाजरीन आइए मैं आपके एक दो वाकया सुना देता हूं, अखलाक और किरदार के एतबार से आपको बता देता हूं कि ये हामिलीन अकीदा और अखलाक की अहमियत क्या है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर हर कदम पे जहां सहाबा इकराम की अकीदे की इस्लाह की, अखलाक की भी इस्लाह की है। बड़ी सरसरी तौर पर मैं नबी के जमाने से आज के जमाने तक कुछ वाकया बताकर इस मौजू को खत्म करता हूं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुखारी की हदीस है, उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु साथ में चल रहे हैं। उमर ने कहा कि अल्लाह के रसूल आप मेरे पास बहुत महबूब हैं सिवाय मेरी जात से, मेरी जात से, मेरी जात, मेरी जान मुझे ज्यादा महबूब फिर आप हैं। नबी ने फरमाया ईमान उमर तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं हुआ है। ईमान की सलाह कर रहे नबी, तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं हुआ है। फिर उसके बाद नबी ने ईमान के साथ अखलाक को जोड़ा है, सैकड़ों हदीस आपको मिल जाएगी कि अखलाक के साथ ईमान को जोड़ा गया है और ईमान के साथ अखलाक को जोड़ा गया है। कहा कि देखो वल्लाह नबी ने फरमाया तुम में से कोई अल्लाह की कसम खाकर कहा मोमिन नहीं हो सकता, मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसके पास ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। फिर कहा तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता जो पड़ोस को तकलीफ देता है, जो मेहमान नवाजी नहीं करता है, जो दूसरों के साथ अच्छा सलूक नहीं करता है, गलत बात कहता है। ईमान है तो सही बात कहो वरना खामोश रहो। ये सब अल्लाह ने अखलाक, अल्लाह के रसूल ने अखलाक के साथ जोड़ा है और फरमाया इन्नल मोमिन, सही रिवायत है इन्नल मोमिन ला युद्रिक दर्जत साइम अल काइम बेहुस्न अखलाकी, याद रखो बेहुस्न खुलकी। आदमी एक मोमिन अपने अच्छे अखलाक और किरदार से गर्च उसके पास रोजा ज्यादा नहीं है, नमाज ज्यादा नहीं है, सौम सलात नहीं है, दर्जत साइम अल काइम रातों रात इबादत करने वाले और दिन में रोजा रखने वालों से भी बढ़ के ऊंचा मुकाम पा लेगा। कौन सा मोमिन? बेहुस्न खुल्क, अच्छे अखलाक और किरदार का जो हामिल होता है, अच्छे अखलाक और किरदार। नबी ने अकीदे की इस्लाह की। अब आइए अखलाक की आपने इस्लाह फरमाई है। एक मरतबा अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने गुलाम को गुस्से में आकर कुछ कह दिए और उनको बुरा भला कह दिए कि तेरी माँ जो है वो अजमी है या काली कलोटी लौंडी है। नबी के पास बात गई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अय अबू ज़र इतनी उम्र हो गई इस्लाम में आ गए अभी भी जाहिलियत की खूबू तुम्हारे अंदर है, इन्नका इमरून फी का जाहिलिया। ये भी सही बुखारी की हदीस है। आपने ये अखलाक की इस्लाह फरमाई है। एक मर्तबा अब्दुल रहमान बिन औफ और खालिद बिन वलीद के दरमियान कुछ नोकझोंक हो गई है, नोकझोंक हो गई है, कुछ बातें हो गई। अब्दुल रहमान बिन औफ साबिकीन अव्वलीन में से है, हिजरत करके आए, बड़ी उनकी कुर्बानियां हैं। खालिद बिन वलीद बाद में इस्लाम कबूल किए, तीन जंगे उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ लड़ी है, मुसलमानों के खिलाफ लड़ी, उसके बाद इस्लाम कबूल किया है। लेकिन उनके भी बड़े किरदार है, उनके भी कोई जंग उन्होंने नहीं हारा हारी है और अल्लाह अकबर क्या ऊंचा मुकाम है, वो इस्लाम के सिपह सालार हैं। लेकिन उससे में आकर खालिद बिन वलीद ने अब्दुल रहमान बिन औफ को गाली दे दी, गाली दे दी, बुरा भला क्या दिया। नबी के पास मामला गया, नबी ने फरमाया अय खालिद बिन वलीद याद रखो तुम्हारी बहादुरी के चौहर अपनी जगह पर है, तुमने बहुत खिदमत अंजाम दिया है मगर अखलाक सुधारा करो। कहा के देखो तुम मेरे साहबी को गाली मत दिया करो, वो साहबी जो शुरू में इस्लाम कबूल किए सारी दुनिया ने ठुकराया है, इन्होंने अपनाया था। याद रखो अब्दुल रहमान बिन औफ ने शुरू में आधा मुद जो अल्लाह के रास्ते में खर्च किया तुम सारी जिंदगी जिहाद करके भी उनके मुकाम को पहुंच नहीं सकते हो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये देखो अखलाक के साथ अकीदे के साथ साथ अखलाक की भी तालीम, अखलाक की भी इस्लाह है। अरे मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, हमें चाहिए इन बातों को साथ साथ लेकर चलें। आले सुन्नत और जमात का क्या अकीदा है देखें। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह क्या फरमाते हैं, वो फरमाते हैं अहले सुन्नत वल जमाअह हुम अअलमुन नास बिल हक व अरहमुन नास बिल खल्क। क्या बड़ी बात है, अल्लाह अकबर। अहले सुन्नत वल जमाअह हुम अअलमुन नास बिल हक, ये हक को लोगों में सबसे ज्यादा हक का इल्म रखते हैं अहले सुन्नत और जमात, वो अरहमुन नास बिल खल्क और अल्लाह की मखलूकात के साथ सबसे ज्यादा रहम करम का मामला करने वाले, अल्लाह अकबर। यह अहले सुन्नत जमात है। और आइए मैं आपको शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया का एक प्रैक्टिकली वाकया सुना देता हूं। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह का एक मुखालिफ, एक मुआनिद, एक बहुत बड़ा हासिद और हाकिद था, हर
देखो जिसके अंदर ज्यादा जितनी खूबियां होती है उनके हासिदीन उतने ज्यादा होते हैं, उनके चलने वाले उतने ज्यादा होते हैं। याद रखो वो उसकी खूबियों पर चल रहे हैं। तो शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया हर एक के रहे हैं। एक दिन ऐसा हुआ कि वो इंसान जो शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया का मुखालिफ था, मुआनिद था, हासिद व हाकिद था, बिदाती खुराफी था, वो मर गया। शेखुल इस्लाम उनके खिलाफ बहुत कुछ लिखा है, ये अकीदे की बात है, लेकिन अखलाक देखो। शेखुल इस्लाम के शागिर्द रशीद इब्ने कय्यम रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि मुझे उसकी इत्तला हुई, मैं भागते भागते उस्ताद मोहतरम के पास गया कि जाके बशारत पहले मैं दे दूं, मैं पहला मुबशिर बनूं, शायद मेरे उस्ताद मोहतरम खुश हो जाएंगे, आपका दुश्मन, इस दुश्मन का वजूद नापाकी इस धरती से खत्म हो गया है। मैंने जाकर कहा उस्ताद मोहतरम आपका वो दुश्मन आज इस दुनिया से चल बसा है। फौरन शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह संजीदा हो गए और फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं बहुत ताज्जुब किया, मैं तो सोचा कि वो खुश हो जाएंगे, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे, लेकिन नहीं, उनका रिएक्शन मेरी उम्मीद के बरखिलाफ रहा और सीधा उठे। उठने के बाद उनके घर गए, घर जाने के बाद उनके बीवी बच्चे को दिलासा देते हुए कहा आज तक ये तुम्हारे सहारा थे, आज के बाद हम आपके सहारा है, अगर कोई तकलीफ हो कुछ भी हो मुझे कहना, मैं आपकी खिदमत के लिए तैयार हूं। अल्लाह अकबर। ये हमारे सलफ सालिहीन है, अहले हदीस और सलफियों जिनको तुमने इमाम माना है, याद रखो सिर्फ इल्म तुमने ले लिया, इल्म की बात करो बड़े बड़े फतवा दे देंगे और क्या क्या कह देंगे, लेकिन अखलाक में देखो मुस्कुराकर मिलना भी बड़ी बात हो जाए, और देखो उनके साथ सलूक बराबर नहीं, माँ माँ बाप गिला शिकवा, रिश्तेदार गिला शिकवा करते हैं, तुमने अल्लाह का हक तो अदा किया है लेकिन कहां है ये तरीका, कहां ये अखलाक बताओ। अखलाक के साथ अकीदे के साथ साथ अखलाक वाले भी बनो। अल्लाह अकबर। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह का वाकिया। आइए इस मुल्क के अहले हदीस के बानी मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह रहमतन वासिया, जिन्होंने 1906 में जमीत अहले हदीस को हुकूमत हिंद उस जमाने में जो हुकूमत थी उस वक्त से रजिस्टर करवाया है, यानी रजिस्टर्ड होने की हैसियत से 1906 से यह जमीयत है, लेकिन जमात अहलेदीस तो नबी के जमाने से है। जमीयत और जमात में अब रखो फर्क है। हाँ हाँ, जमीत अहलेदीस के पहले अमीर सनाउल्लाह अमृतसरी, जिनको शेरे पंजाब कहा जाता है और मुनाजिर इस्लाम कहा जाता है, कोई मुनाजरा उन्होंने हारा नहीं। अल्लाह अकबर। बहुत बड़े आलिम रहे हैं, उनका भी एक बहुत बड़ा मुआतने और मुआकिब था। एक मरतबा ऐसा हुआ कि उसने चाकू से मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी के पीठ पे हमला किया, कातिलाना हमला किया। हाँ, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी पर कातिलाना हमला हुआ, जख्मी हुए और हॉस्पिटल में जेर इलाज हुए, लेकिन अल्लाह ने उनको बचा दिया। लेकिन नतीजे में ये कातिलाना हमलावर, इसको कैद की सजा हुई, जेल में चला गया। गरीब इंसान था, किसी के बहकाव में आकर हमला कर दिया, घर चलना मुश्किल था। जेल की सजा काटने के बाद जब वो वापस आया, कई सालों के बाद जेल की सजा काटने के बाद वापस आया, आने के बाद अपनी बीवी बच्चों से पूछा तुम्हारा गुजर बसर कैसे होता था, तो मेरे पास तो मैं तो उतना छोड़ के नहीं गया। कहा कि बुजुर्ग आदमी आते थे हर महीना और राशन पहुंचा के जाते थे। कहा कि कौन है, ढूंढते पता चला वही इंसान जिस पर मैंने कातिलाना हमला किया, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी है, जमीत अहले हदीस के पहले अमीर है। कहा कि देखो जिन्होंने हमला किया उनके घर में राशन पानी पहुंचा रहे हैं, जुर्म उसने किया, उसके बीबी बच्चों का क्या कसूर है। याद रखो मेरे भाइयों, आज हम ऐसे हैं, छोटे छोटे बच्चों से इंतकाम लेते हैं और दूसरे से इंतकाम लेते हैं, और उनके साथ हमारे अखलाक का किरदार क्या है। याद रखो मेरे भाइयों, ये सलफ ये काकीदा नहीं है, यानी जिसका तरीका नहीं है। हमें चाहिए कि वाकियात से इबरत हासिल करें और अखलाक और किरदार दोनों को साथ लेकर चलें। और इसीलिए शेख अल्बानी रहमहुल्लाह के जुमला में लिखकर लाया हूं, उनके कैसेट नंबर आप सुन ले, उनके कैसेट नंबर है 34 फतावा जिद्दा में कैसेट नंबर 34 में शेख अल्बानी रहमहुल्लाह ने बड़े दिल दर्द भरे अंदाज में उनके अरबी जुमले में लिखकर लाया, लेकिन वक्त नहीं है आपको सुनाने के लिए, खुलासा सुना देता हूं। वो कहते पहले वो बिदाती खुराफी थे, आपको मालूम होना चाहिए, हाँ पहले ज्यादा सलफ के मनहज पे नहीं थे, अल्लाह ने उनको हिदायत दी, वो आए,
वो कहते हैं कि शुरू शुरू में मेरा ये मेरी ये सोच थी, आज सारी दुनिया में मुसलमान जो पीछे हैं उनका ये राज ये है कि कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह के मफहूम को समझा नहीं, अकीदा और तौहीद के मैदान में पीछे हैं। लेकिन मुरूर जमाने से आहिस्ता आहिस्ता मुझे ये बात मुझे आज एहसास हुआ कि सिर्फ तौहीद और अकीदा नहीं है बल्कि अखलाक और किरदार के मामले में पीछे ये लोग, इल्म के इनके पास अखलाक नहीं है। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों भाइयों, मैंने नबी के जमाने से लेकर आज तक के मिसालें दे दी है, करीब तक के मिसालें आपके सामने पेश कर दी है, क्योंकि मौजूदा जमाने के मुहद्दिसुल असर शेख अल्बानी रहमतुल्लाह को कहा जाता है। अब आप पर हैं कि आप देखें कि हम कहां हैं, हमारे अकीदा तो अच्छे हैं लेकिन अखलाक हमारे कहां हैं। अखलाक और किरदार के जरिए से ही हम दोनों चीजों को आगे लेकर चल सकते हैं। इसलिए आज अजहद जरूरी है कि अकीदे के साथ साथ हम अपने अखलाक को भी सुधारें और अखलाक के साथ साथ अकीदे के जेवर से भी आरास्ता और पैरास्ता हो जाए तो बड़ी बात होगी, याद रखो। इसलिए हम आपसे गुजारिश करते हैं, न तहरीर से मुमकिन न तकरीर से मुमकिन, वो काम जो इंसान का किरदार करे है। जमाने ओला में कुरान ओला में हमने देखा है कि मुसलमान फातिहीन जो हमला करते हुए आ रहे हैं गैर मुस्लिम लोग पता नहीं उनके क्या है अखलाक, उनके अकीदा क्या है पता नहीं, लेकिन अखलाक से मुतासिर थे। अपनी बहन बेटियों को ले जाकर मुसलमान के पास रखते थे कि तुम्हारे पास उनकी इज्जत और इफ्फत की हिफाजत होगी। अल्लाह अकबर, ये क्या है? अखलाक से मुतासिर, अकीदा उन्होंने देखा नहीं अभी तक, क्या अकीदा पता नहीं है, गैर मुस्लिम है। याद रखो, हमारी अकीदा फैलेगा हमारे अखलाक और किरदार से। जिसके अखलाक और किरदार अच्छे नहीं है उसका अकीदा पनपता नहीं है। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लव कुंत फद्दन गलीदल क़ल्ब लन फद्द मिन हौलिक। ऐ नबी, आप अगर बद अखलाक बद किरदार बस जबान सन दिल होते, ये सहाबा करम सब आपसे दूर हो जाते। इसीलिए आज गुजारिश आपसे कि आप अकीदे के साथ साथ अखलाक की तालीम और अखलाक को सुधारे अमल करें। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको इनके सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए, सारे मुसलमानों को अकीदे के साथ साथ अखलाक और अकीदा दोनों साथ लेकर चलने की तौफीक अता फरमा। इलाल आलमीन मुसलमानों की जान माल इज्जत आबरू दीन और ईमान अहल आयाल की हिफाजत फरमा। अल्लाह ताला हमारे मुसलमान नौजवान बच्चे जो इस एग्जाम लिखे उनको कामयाब कर दें और उनके आगे के मराहिल आसान कर दें। अल्लाह ताला इस मुल्क के मुख्तलिफ तरह के जो रिजल्ट और नतज है अल्लाह ताला उम्मीद अफजा खैर खा बना दे, और अल्लाह ताला इस मुल्क में अमल ला और फितनों को फितने से हासिदिन के हसद से शरीरों के शर से अल्लाह ताला तो महफूज रख। जो कुछ मांगने से रह गया अल्लाह अपनी शान से नवाज दे। इस दुनिया से जाए अल्लाह तो हमसे राजी हो जाए, हम तुझसे राजी हो जाए। अल्लाह खातिमा बिल खैर फरमा, कब्र के सवालात में साबित कदमी अता फरमा के हौज़े कौसर से नबी के हाथ से पीना नसीब फरमा, नबी की शफाअत और रफाकत नसीब फरमा के जन्नतुल फिरदौस के आला इल्लियीन में जगह इनायत फरमा। आमीन वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।